الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من كان نبيا وبين الماء والطين وعلى آله الطيبين الطاهرين الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم نبي اور آل نبی پہ بلند تر صلوات اللهم صل على محمد وعلى اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد صاحب التاج والراج والبراق والألم دافع البلاء والوباء والقهر والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع معقوش بالله والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى قهف البرى مصباح الظلم جميل الشمير شفيع جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد حضرات آج کے یہ اجلاس بموقع آمد مصطفیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ سبھی کو میں مبارکبادی پیش کرتا ہوں. آج کے یہ اجلاس اگر آپ میری توجہ سے میری باتوں کو سنیں تو انشاءاللہ آپ کو ضرور یہ محسوس ہوگا کہ اسی محفل میں صرف شیعہ نہیں ہے. یہ بات سمجھ رہے ہیں نا؟ اس محفل میں صرف سنی نہیں ہے, فقط مومن اور مسلمان ہیں. آج کی یہ محفل میلاد جو ہے یہ چند جملوں پر ڈیپینڈ ہے کہ اگر آج نبی ہمارے درمیان موجود ہوتے تو وہ لوگوں کو اتحاد کی دعوت دیتے ہیں. سمجھ رہی میری بات؟ مگر میرا نظریہ اتحاد کو لے کر کیا ہے, اتحاد اس دور میں بہت ضروری ہے. اتحاد ایک پاورفل چیز ہے, اتحاد ایک بہت اچھی چیز ہے. اتحاد انسان کو مضبوط بناتی ہے, اتحاد انسان کو کمال عطا کرتا ہے, اتحاد انسان کو اسٹرانگ بناتا ہے. مگر اتحاد ہمارا ہوگا, مگر یہ نہ سمجھنا کہ ہمارا اتحاد ہر کسی سے ہو جائے. توجہ دے آپ, ہمارا اتحاد صدق پڑھنے والوں سے تو ہوگا, مگر ان سے اتحاد نہیں ہوگا جو فاطمہ کو خداکار بتائے. ہمارا اتحاد ہوگا, ہمارا اتحاد جاہلوں سے ہو سکتا ہے, ان جاہلوں سے ہو سکتا ہے جو صبح و شام صرف علی علی کرتے ہیں, مگر ان لوگوں سے نہیں ہوتا جو پاکستان کی سڑکوں پر اپنے علم کی کھوکھلی دلیل لے کر ہمارا اتحاد ہوگا مگر اس کی بھی کوئی گنجائش ہے, کوئی ایک سسٹم ہے. ہر کسی سے اتحاد نہیں. ایک جملہ دے دوں میں کہ ہمارا اتحاد حسین پر جان اثاری کرنے والے برہمنوں سے ہو سکتا ہے, مگر حسین کے
काफी मुसलमानों से नहीं हो सकता। बहुत जरूरी है इस दौर में इतिहास, बहुत जरूरी है, मगर इतिहास हमारा उनसे होगा जो ये भी बताए कि या अली कहना सुन्नत है, फकत ये ना बताए कि निकलना सुन्नत है। इतिहास होगा इस दौर में बहुत जरूरी है। इतिहास की कमी हमें महसूस होती है जब ये आज चले आए हम तशय्यु भाई की महफिलों में, ताकि हम यहाँ से दावत फिक्र इतिहास की बात करें। और एक बात और कह दूं कि हमारा इतिहास सुन्नी से भी होगा, बरेलवियों से भी होगा, वहाबियों से भी होगा, देवबंदियों से भी होगा। आमा मैं सुन्नी हूँ, एक जुमला दे दूं कि हमारा इतिहास शिया से तो हो सकता है, अखबारियों से नहीं हो सकता। हमारा इतिहास वहाबी से भी होगा, देवबंदी से भी होगा, बरेलवियों से भी होगा, हर एक मुसलमान से होगा, मगर जो खुद को सुन्नी कहलाते हैं मैं उनसे कहता हूँ हमारे इतिहास तुमसे होगा, मगर उनसे नहीं होगा जो सऊदी रियाद बन करते हैं। यही होगा हमारे इतिहास होगा तो फकत उन लोगों से होगा, उन लोगों से होगा जो मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जानसारी का दावा करने के साथ दलील भी होते हैं। और शिया सुन्नी में झगड़े लगाने के लिए काफी मौलवियों ने कोशिश की। मुझे किसी बड़े आलिम का एक जुमला याद आ गया कि कहा था उन्होंने कि शिया सुन्नी में फसाद और झगड़ा कराने वाला या तो जाहिल होता है या बैरोनी ममानी का एजेंट होता है। जाहिल होगा या दूसरे मुल्क का वो एजेंट होगा, क्योंकि शिया सुन्नी जब एक होते हैं तब अमेरिका भी हिल जाता है, सलामत रहे, ये लंदन भी हिल जाता है। तवज्जो दे आपने, अमा जब ये एक होते हैं तो मुल्क शाम भी हिल जाता है। आप जिंदा टीवी का सबूत दे, मैं माइक ऑपरेटर से कहूंगा जरा आवाज को खोल दे, तो हमारे इत्तेहाद होगा। माइक का साउंड बढ़ा दे, नारे सलवात पढ़े, हमारे इतिहास होगा। मैंने एक जुमला कहा था जब दिल्ली में सूफी कॉन्फ्रेंस थी, केरला के गवर्नर से लेकर दिल्ली के तमाम जो पत्रकार है कमिश्नर सब पहुंचे हुए थे, वहां पर मैंने भी खिताब किया, वहां पर मैंने जुमला कहा था कि हिंदुस्तान में हर शख्स हमारा भाई है, अगर हिंदुस्तान में हिंदू रहता है वो हमारा भाई है, सिख रहता है वो हमारा भाई है, पंजाबी रहता है वो हमारा भाई है, क्रिश्चियन रहता है वो हमारा भाई है, जो मजहब के है जिन मजहब के भी है जिससे भी ताल्लुक है, हिंदुस्तान होने के नाते हिंदुस्तानी रहने के नाते वो हमारा भाई है। तो जब ये हमारे भाई हो सकते हैं तो फिर क्यों कहते हो कि शियाओं के यहाँ ना जाना, तो ये है कि शिया भूख के खिलाते हैं, तो शियाओं के यहाँ ना जाना कहते हैं। आमा जब हिंदू भाई हो सकता है शिया भाई क्यों नहीं हो सकता, हमारा इतिहास हिंदू से भी
होता है। मैंने बता दिया दो शर्तों पर, मोहम्मद वाले मोहम्मद और भूखे ना, दूसरी वो हिंदुस्तान में रहकर पाकिस्तान की बात ना कर रहे, समझे। तो ये मेरा मैसेज था इतिहाद को लेकर। अब मैं अपने असल मौजू पर आता हूँ। सलावत पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद आले मोहम्मद। आप बोर तो नहीं हुए? नहीं नहीं पढ़ते रहे। जरा सा भी अगर महसूस हो तो मैं फौरन माइक छोड़ूंगा। नहीं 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 पढ़ते रहे। अल्लाह ने क्या कहा? तहकीक। क्या कहा? तहकीक। मिसाल देता हूं मैं, तभी पता चलेगा कि तहकीक में मजा क्या है। जैसा कि मैंने किसी मसले को लेकर तहकीक किया, अब मैंने तहकीक किया, मैंने अपने ऊपर के आलिम को भेजा, कहा कि हजरत जरा चेक करें तहकीक में कोई गलती तो नहीं हुई। हजरत ने चेक किया, कहा कि नाकिस है, मुकम्मल नहीं है तहकीक। उन्होंने खुद तहकीक की। जब उन्होंने तहकीक की, उन्होंने अपने आबिदा तवज्जो दे, उन्होंने अपने ऊपर के आलिम को तहकीक करने के लिए भेजा। अब ये तहकीक करते करते ये सिलसिला ईरान पहुंचा, आयतुल्लाह खुमैनी के पास। उन्होंने तहकीक की। अब जो उन्होंने तहकीक कर की, मुझे बताओ कि है कोई आलिम जो उनकी तहकीक को कहे कि मौलाना आयतुल्लाह साहब आपकी तहकीक अभी नाकिस है? क्योंकि उनके पास अथॉरिटी पावर है, उनकी तहकीक तहकीक है, उनकी तहकीक को कोई कम नहीं बता सकता। अमा नीचे वाले की तहकीक को ऊपर वाला नाकिस बता सकता है, ऊपर वाले की तहकीक को नीचे वाला नाकिस नहीं बता सकता। अभी भी अगर नहीं समझे तो जुमला बदल के कह दूं कि अगर अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में कोई तहकीक हो, जब वहां पर बात ना बने तो वो तहकीक हाई कोर्ट में पहुंची। हाई कोर्ट में भी जब तहकीक ना हो सकी, अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई। बताओ हाई कोर्ट में, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में या किसी पुलिस थाने में हिम्मत है कि सुप्रीम कोर्ट की तहकीक को रद्द कर दे? आज सारी कायनात का सुप्रीम है, सुपर पावर है, उस खुदा ने तहकीक किया। अल्लाह की तहकीक मुल्ला चला टकराने, अल्लाह ने कहा कि नूर बना कर भेजा ना, मुल्ला कहता है नहीं बशर है। अमाम अलवी जी, तुमने तो कहा कि सदका दिया करो, सदका निकाला करो, बलाएं जाती है, बलाएं जाती है। आपने मराना सदका दिया करो, बलाएं जाती है। मैंने इन चोर बोलियों को देखा, ये सदका ही खा जाते हैं। तो जब निवारा हराम का होगा तो नूर में से समझ में आएगा। जिस पर नजर न आया उसने निगाह फुतूर से देखा, और जिसको आ गया समझ में उसने निगाह नूर से। नूर से देखने की जरूरत है। अब अल्लाह की ने भेज दिया, अल्लाह ने क्या कहा? आया। मैं आपके बीच आया ना, आया ना, क्या मैं जमीन से डायरेक्ट पैदा हुआ? आया कहां से? अकबरपुर से आया ना। अल्लाह कहते नूर आया। कहां से आया? सहारनपुर से आया। क्या कहां चले? अल्लाह कहते कि नूर आया। कहां से आया? देवन से आया। क्या बात समझ में आ रही है? अल्लाह कहते कि आया नूर। कहां से? अरब से आया। क्या
अमा नबी कहते हैं कि मेरा नूर उस वक्त मौजूद था जबकि आदम भी अभी पैदा ना हुए, ना उनका पुतला बनाया गया। तवज्जो दे आप, नबी इरशाद फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मेरा नूर उस वक्त अल्लाह ने बनाया कि जब कुछ भी नहीं था तो अल्लाह ने नबी के नूर को बनाया और अपने कुर्ब खास में रखा। तवज्जो दे रहा हूं, जरा सी अगर आपकी निगाहें झपकी तो लुत्फ अंदाज का जो बयान है वो जाता रहा, आपको तवज्जो देना होगी। और लखनऊ वालों, बड़ा सुना था मैंने कि लखनऊ वाले उर्दू बहुत बोलते हैं, चलो आज देख लिया जाए, मोहब्बत से कहे आज देख लिया जाए। तो मैं क्या कह रहा था, अल्लाह ने अपने नूर से नबी के नूर को बनाया, अब उस नूर को अल्लाह ने टुकड़े किए, आ रही बात समझ में, टुकड़े किए, चार टुकड़े बन गए। अब अल्लाह ने अपने नूर से नूरे मोहम्मद को बनाया और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से चार नूर और बना दिए। तवज्जो दे आप, पांच नूर बन गए एक नूर से। अब जब आदम बन गए, तैयार हो गए, जन्नत में रहने लगे, जरा सी लफ्जिश क्या हुई, जन्नत से निकाले गए। अब आदम तौबा करते हैं, कबूल नहीं होती। आदम अस्तगफार करते हैं, कबूल नहीं होती। आदम नज़र में जाते हैं, कुछ फायदा नहीं होता। आदम सजदा करते हैं, कुछ फर्क नहीं पड़ता। आदम की या सारी करते हैं, अल्लाह को रहम नहीं आता। आदम रो करते हैं, अल्लाह कुछ नहीं कहता। आदम सजदे पे सजदा करते हैं, अल्लाह सुनता ही नहीं। आदम रुकू पे रुकू करते हैं, अल्लाह देखता ही नहीं। मगर जब आदम की नजर अर्श पर पड़ी, पांच नूर पर जब उनकी नजर पड़ी, तूने नहीं माना, मैंने अस्तगफार भरा, तूने नहीं माना, मैंने तौबा की, तू नहीं माना, मैंने क्रिया की, तूने नहीं माना। ए अल्लाह, ये चमकता हुआ जो नूर है, ए अल्लाह, तू महमूद है, ये मोहम्मद के सदके आया है। ए अल्लाह, तू आया है इस अली के सदके। ए अल्लाह, तू जाहिर है इस फातिमा के सदके। माइक साउंड थोड़ा बढ़ा दो, माइक साउंड थोड़ा बढ़ा दो, माइक वाले से अपील है कि माइक साउंड बढ़ा दो। भाई सुभान अल्लाह, भाई सुभान अल्लाह, क्या बात है, नारे रिसालत, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, आदम ने सजदा किया, अल्लाह नहीं देखता, गिरिया, अल्लाह बोलता है कोई फर्क नहीं पड़ता, रोना, इबादत, अस्तगफार, तौबा, कुछ नहीं फर्क पड़ता। पंजतन का वसीना क्या लिया आदम ने, आए भाई, अल्लाह ने कहा अब फर्क पड़ता है, अब तेरी तौबा भी कबूल, मैंने तुझे बख्श भी दिया। बोल लीजिए, पंजतन से इतना दूर है, तेरा बाप भी पंजतन के सगे मारे। सलामत रहे। इस नूर को क्या कम समझते हो, अमा ये वो नहीं वही नूर है कि जिस नूर के वसीले से आदम की तौबा कबूल हुई। तवज्जो दे आप, ये वही नूर है जिस नूर के वसीले से नूह की कश्ती को निजात का किनारा मिला। ये वही नूर है जिस नूर के वसीले से आपको बताओ यहया को, सकरिया को, बोला मोहम्मद से लूट को, भूत को नबुवत मिली। ये वही नूर है जिस नूर के वसीले से इब्राहिम के हक में जो आग जलाई गई थी, वो गुलजार बन गई थी। ये वही नूर है जिस नूर के वसीले से इस्माइल को बचा लिया गया। ये वही नूर है जिस नूर के वसीले से यूसुफ को जमा दिया गया, याकूब को सबक दिया गया। ये वही नूर है कि
जिस नूर के गिने की तमन्ना मूसा नबी अल्लाह ने अपना मुंह नहीं दिखाया की आई टी सी झलक ऐसा ना दे सके वही नूर है जिसके सदके ये कायनात बनी, ये वही नूर है ये चार तारों में चमक आई, ये वही नूर है चांदने चांदनी आई, ये वही नूर है सूरज में रोशनी आई, ये वही नूर है सूरज में रोशनी आई, ये वही नूर है समंदरों में दुनिया नहीं आई, ये वही नूर है ये हवा उसी के सदके, ये तारे सलामत रखे अल्लाह जी समझा के नूर को हम समझ लेंगे। अब जो है आपकी बड़ा हल्का समझ लिया नूर को, इनकी शक्ल देखोगे तो बरसात के मेंढक की तरह नजर आती है। मुहर्रम आता है बरसात की मैदान की तरह टर टर करके निकल जाते हैं, मुकाबला करना पड़ता है। तवज्जो है आपकी, शिया सुन्नी इत्तेहाद बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। अमा फिके जाफरिया की यूसुफ अब्बास साहब बात कर रहे थे ना, फिके जाफरिया अहले सुन्नत में चार फिके, फिके हनफी, फिके मालिकी, फिके हम्बली, फिके शाफई, मगर ये चारों जो फिकह के इमाम है इन चारों इमाम के इमाम का नाम इमाम जाफर साहब, चारों इमाम के इमाम का नाम उस्ताद का नाम इमाम जाफर साहब। इमाम अबू हनीफा कहते हैं कि मैंने बहुत ही हासिल किया, मैंने कयास करते करते मैंने इतने मसले निकाल दिए कि जमाना मुझे मुफ्ती आजम कहता, मगर जब 2 साल मैंने इमाम जाफर सादिक के पास पढ़ा तो ये महसूस हुआ अगर ये 2 साल मैं इमाम जाफर सादिक अली सलाम के पास नहीं पढ़ता तो मेरा इन बर्बाद हो जाता, मेरा ईमान बर्बाद हो जाता। ये किस्मत है, किस्मत क्या आपकी तकलीफ इमाम जाफर सादिक के हक में, तो और कोई गैर मुकल्लिद होगा जो तकलीफ से मुकर जाए। तवज्जो है आपकी, हम तकलीद वाले हैं, अगर अबू हनीफा की भी तकलीद करते हैं तो ये देखते हैं। तवज्जो है आपकी, अगर हम अबू हनीफा की तकलीद करते हैं तो देखते ये है क्या अबू हनीफा का ताल्लुक इमाम जाफर सादिक से है क्या नहीं। जब हमने देखा कि 2 साल रहा, रहने के बाद कहा अगर ना होते इमाम हलाक हो जाता तो अब समझ में आ गई बात, इमाम जाफर सादिक के पास इमाम आजम अबू हनीफा ने 2 साल पढ़ा, अब ये 2 साल काफी है, ये 2 साल काफी है। सलामत में किसी आम मामले की दरसगा नहीं कि 9 साल पढ़ो तो मौलवी भी बनो, ये मोहम्मद वाले मोहम्मद की दरसगा है कि लम्हे भर में तुम्हें इल्म भी मिलेगा, तुम्हें जन्नत भी मिलेगी। कर्बला में नहीं देखा तुमने तो नहीं देखा भाई, जन्नत में देखा नहीं, लम्हे भर में जन्नत से निकाले गए, कर्बला में लम्हे भर में उन्होंने जन्नत ले ली। पहले अपने हाथों से जन्नत भी बनाया, जन्नत को बेचा भी। ये कमाल फकत नौकरे आले मोहम्मद को है, हर किसी को नहीं है, हर किसी को नहीं है। तो ये नूर जो आया अल्लाह की तरफ से, इसे को मौलवी ने नहीं समझा, इसे समझा है तो बीबी फिजा ने समझा, इसे समझा है तो सलमान फारसी ने समझा, इसे समझा है तो नेवदात ने समझा, इसे समझा है तो रफ्तारी ने समझा, इसे समझा है तो मालिक अस्तर ने समझा, इसे समझा है तो मुख्तार सहाबी ने समझा।
लगे पूरे दिल की ताकत के साथ सलमान और मुसा के मिजाज बन गए पूरी उम्र के नाम इन्होंने समझा है, माफिया है अबू सुफियान कंपनी ने नहीं समझा। भाई निपापति मुझे आती है, साफ साफ कहता हूँ, राजधानी शख्स हूँ, सूफी सब से अपना ताल्लुक है, झूठ बोलते नहीं, हरे बाता नहीं, जो बोलते हैं सच बोलते हैं, जरूरत पड़ा तो हमें फदक भी पड़ा है, तवज्जो है आपकी, हमने बताया है, हमने बताया है कि फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा खताकार गुनहगार नहीं थी। जो ये सोचे भी गुमान में भी लाए वो अपनी माँ से पूछे किसकी माँ ने खता की के नहीं की। नूर आया, इस नूर ने अपने वक्त में अपना अपना काम किया, कभी आदम की तौबा कबूल करवाई, तवज्जो है, कभी मूसा को अपना हुस्न दिखाया, तवज्जो, कभी इब्राहिम को बचाया, कभी इस्माइल को बचाया, कभी नूह को दरिया के किनारे लगाया, मगर जब इस नूर का वक्त आ गया, जब रबीउल अव्वल का महीना आया, सुबह सादिक का वक्त आया, तो इस नूर को अल्लाह ने लिबास से बशर बनाया, शक्ले मोहम्मद अता किया। महमूद हूं तू मोहम्मद है, तवज्जो है, जोर तो नहीं हो रहे, आखिरी आदमी तक हाथ उठाकर कहे नारे है। तो अब ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए लिबास बशर में, ये नूर में अब लिबास बशर रहना। कुछ साल गुजरे ना थे कि वालिदैन का साया सर से उठा, फिर कुछ वक्त आया दादा अब्दुल मुत्तलिब का साया उड़ गया, मोहम्मद ने आसमान की तरफ देखा, अब्बा को सुनना, अच्छी लगे तो दुआओं से नवाजना, आसमान की तरफ देखा, गुमान ये था कि अब समाना लावारिस ना कहे, अल्लाह ने कहा ए मोहम्मद घबराओ ना, दाना से मैं बचाऊंगा, लोगों से मैं बचाऊंगा, तुम्हें ना कोई लावारिस कहेगा ना कोई यकीन कहेगा, ये ना सोचना तुम्हें खास से मैंने तुम्हें यहां उतार दिया तो तुमसे रिश्ता खत्म हो गया, मुझे तुम्हारा अभी भी ख्याल है, जिस तरह से मैंने आलम वक्त में तुम्हें अपने तुम्हें खास में रखा, एक गोद में ना उस गोद में तुम्हें घुल पाना कैसे हो सकता है।
अबू तालिब तो रसूल के चचा है। मैंने कहा हाँ हाँ मैं भी तो यही कहता हूँ, और अबू तालिब रसूल के चचा है, मगर तू उनका धर्म तो बता, कहा कि वो मुशरिक है, कहा कि वो काफिर है। अब्बा समझना, अबादार समझना, सारी बहस इन्हीं चीजों में है। पहली पहली बात ये है कि हमारा निकाह जब कोई काफिर नहीं बना सकता तो नबियों के नबी का निकाह कोई काफिर कैसे बना सकता। पहली बात तो ये जब यही बात मैंने कहा कि जब तुम्हारा निकाह काफिर नहीं पढ़ा सकता तो अबू तालिब को तुम काफिर कहते हो, तो रसूल का निकाह उन्होंने कैसे पढ़ा दिया? तो मौलवी ने कहा इसे ये बात कि जब अबू तालिब ने निकाह पढ़ाया तो उस वक्त रसूल ने नबूवत का ऐलान नहीं किया था। अब यहाँ पर इनकी डंडी मार के भगाना चाहते हैं, इनको भड़कते हैं और इनकी जुबान खींच के बताते हैं बात छेड़ दी है, छोड़ेंगे नहीं। जैसे ही फलिस्तीन आती है, जमाना हिफाजत की नजर से देखता है, जमाना शक की नजर से
देता है, मरियम को ताना देता है। ऐ मरियम, ये दादू ने मुकाबला कर लिया, तेरी शादी में ये बच्चा कहां से आ गया? और मरियम के दिल में ये ख्याल था कि इनके सवाल का जवाब कैसे दूं, क्या उनके बदनाम कर रहे? ये ख्याल आना ही था। ऐ मरियम घबराओ ना, इनसे कह दो ये जो हाथ में बच्चा है ना, इसी से पूछो। मरियम ने कहा उसे ना पूछो, इस बच्चे से पूछो। लोगों ने कहा ऐ मरियम पागल समझती है, बेवकूफ समझती है, दिमाग हट गया क्या हमारा क्या? हजरत मरियम कहती है कि पूछो ना। फिर एक शख्स आगे बढ़ता है, कहता है कि ऐ बच्चे तू बता। अभी बच्चे की उम्र 2 साल है, कितनी दो दिन की है, कितनी कितनी है? सूरह मरियम कुरान से पढ़ रहा हूं, 16 पारा। 2 दिन की उम्र, ईसा गोद में पूछने वाला पूछता है ए बच्चे तू कौन है? 2 दिन का बच्चा कहता है मैं नबी हूं। नबी जब नौकर नबी का दावा 2 दिन की उम्र में कर सकता है, तो नबी हो मैं नबी हो जरूरी हो कि बच्चा इस साथ उम्र में ना। पहली बात तो जिसको डरे अली से अकीदा नहीं मिला, जिसको डरे अली से अकीदा नहीं मिला, मुल्ला मिला मगर उसे मौला नहीं मिला। काफिर बता रहे हैं, काफिर बता रहे हैं जो हैदर के बाप हो खुद जिनको अपने बाप का सजा नहीं। वक्त कम है, मैं अपनी बात को मुख्तसर करके जल्द से जल्द मैं जब माइक छोड़ना चाहता हूँ। मैं क्या कह रहा था, क्या मौला वो तालिब पर ये बहस छिड़ी, ये जवाब मैंने दे दिया है ना। मुझे अपने अहले सुन्नत वल जमात के बहुत बड़े मोहतबर मुफ्ती हनीफ कुरैशी का जुमला याद आ गया। किसी ने उनसे टेलीविजन पर पूछा कि मुफ्ती साहब जरा बताए अबू तालिब को लोग काफिर क्यों कहते हैं? तो मुफ्ती साहब ने कहा फकत मौला अबू तालिब को काफिर कहने की वजह यह है कि वो अली के बाप थे। बहुत बड़ा जुमला कह गया, क्योंकि आज भी मौलवियों को तकलीफ है कि इन्हीं के बाप दादाओं को अली ने पकड़ के मैदान में मारा था। तो फिर ये 5 नूर से अल्लाह ने बताया कि लोगों देखो देखो इन नूरों को देखो, ये नूर ना होते तो मैं ये भी जाहिर नहीं करता कि मैं सारी कायनात का खालिक और रब हूं। सलावत पढ़े अल्लाहुम्मा। अब ये नूर 5 था, आया था अल्लाह की तरफ से, कद जाकुम मिनल्लाहि नूर व किताब मुबीन, मगर जब आया तो ये 5 में ना रहा, ये 12 इमाम 14 माह समेत में बढ़ गया। जब जब ही छठे इमाम
इमाम जाफर सादिक अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यह इशारा फरमाया कि वाउलुना मोहम्मद आया है, वाउसतुना मोहम्मद, वाखिरुना मोहम्मद, कुलुना मोहम्मद। हमारा पहला भी मोहम्मद है, हमारा बीच वाला भी मोहम्मद है, हमारा आखिरी भी मोहम्मद है, हम सब के सब मोहम्मद है। आज मुझे एक फकीर का शेर याद आ गया कि बेदम यही तो पांच है मकसूदे कायनात, खैरुन निसा हुसैन हसन मुस्तफा अली, खैरुन निसा हुसैन हसन मुस्तफा अली। ये नूर तो आ गया, बात थी किताब की, किताब के बारे में गदीर में रसूल ने कहा मैं तुम में दो भारी चीजें देख के जा रहा हूं, एक किताब है, एक अहले बैत है। अहले बैत से मुराद नूर, किताब नबी से मुराद वो किताब, किताब का साथी अहले बैत है अल्लाह तआला। हजरत मोहतरम, बेगम यही तो पांच है मकसूद कायनात, खैरुन निसा हुसैन और हसन मुस्तफा अली। और अल्लामा अब्दुल रहमान जामी का हजरत नाद खा तो बहुत पढ़ते हैं के तरम फरसूदा जा पारा से हिजरा या रसूल अल्लाह, दिलम पस मुर्दा आवारा मगर मैं कहता हूँ ये तो पढ़ते तो हो, कभी ये भी नहीं कह दिया करो कि अली शाह आलम इमाम आया अल्लाह की तरफ से एक नूर किताबे नबी। अपनी बात को यहीं पे खत्म करता हूँ, वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम।